everyone, welcome to Career Point NTSC YouTube channel. And as your term 1 exams and NTSC exam is approaching, so I have brought this special session for you where we are going to discuss about the assertion and reasoning MCQs of physics and chemistry, as physics and chemistry comprises of most of the part of science. So we are going to discuss a number of questions, a number of tips and tricks from my side to you, so that you can solve assertion and reason very easily. Because usually assertion and reason mein kaafi doubt rehta hai, एक फियर स्टूडेंट्स के अंदर बना रहता है. सो आई वॉन्ट टू रिमूव दैट फियर फ्रॉम यू. सो दैट्स वाई आई ब्रॉट दिस सीरीज, द क्वेश्चन सीरीज, वेयर वी आर गोइंग टू डिस्कस द फिजिक्स एंड केमिस्ट्री एमसीक्यूज ऑफ असर्शन एंड रीजनिंग. लगता बाहर से बहुत टफ है, लेकिन होता बहुत सिंपल है. अगर आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हैं तो आप इजीली कर सकते हैं. जैसे आप एमसीक्यू सॉल्व करते हैं, वैसे ही आपको असर्शन और रीजनिंग सॉल्व करना है. सो पहला मेरा टिप ये है कि आप क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ें और असर्शन को पहले अलग से समझें और फिर रीजन को अलग से समझें और उनको रिलेट करने की कोशिश करें. सो अगर असर्शन आपका सही है और रीजन आपका सही है तो ही आप उनको रिलेट करने की कोशिश करें. अगर दोनों में से भी एक गलत हो जाता है तो आपको सीधे सी या डी ऑप्शन पर जाना होता है. दोनों सही हैं तो आपको ए और बी के बीच में चूज करना होता है. सो आगे बढ़ने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मैं आपको देना चाहती हूं, फिर हम फर्दर इन टिप्स को फॉरवर्ड करेंगे और इन ट्रिक्स से हम क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे. तो जैसे कि करियर पॉइंट हमेशा आपके लिए कुछ ना कुछ लाता ही रहता है, सो अभी भी हमारे पास बहुत कुछ है. अभी भी आप एनटीएससी अपने बोर्ड्स को बहुत अच्छे से अटेम्प्ट कर सकते हो, वेरी वेरी वेल, बिकॉज वी हैव एनटीएससी टेस्ट सीरीज फॉर यू. एक टेस्ट सीरीज है और इतने रीजनेबल अमाउंट में है गाइस, 299, मतलब इससे ज्यादा तो तुम स्पेंड कर देते हो कहीं पर पार्टी देने में या खुद के ऊपर फॉर योर रिफ्रेशमेंट, you know. So it is very very less. I think you can spend much more for your studies. So this is a very, you know, small amount that you can give for 9 unit test and 3 full syllabus test. My god, that is too much. And these are prepared by us, the Career Point expert faculties. For each and every subject, there are the papers. These tests are available on your app, on the desktop, on the website. So, you know, it is accessible from everywhere. You know, every platform you can go, like your desktop or your app. So, you can easily access that. Also, you can practice these tests, you know, in an environment like an exam sort of environment. Like, aap koi exam de rahe hain, toh is tarike se aap inko attempt kar sakte hain. The time limit is there. You'll be getting a rank. Your scores will be accessed. So, this is a very, very good opportunity for you. And अगर अभी भी प्रिपरेशन में कमी लग रही है और आपको नहीं पता था कि करियर पॉइंट हैज अ कोर्स फॉर यू, सो देयर इज द कोर्स गाइस. अभी लॉन्ग टर्म कोर्स जो है आपके लिए एनटीएससी ओलंपियाड का, जिसमें हम बोर्ड का पार्ट भी कवर करते हैं, द बोर्ड यू आर गिविंग, सो गाइस यू कैन गो विद दैट आल्सो. सो दिस इज आल्सो इन अ वेरी रीजनेबल अमाउंट, 20,000 ओनली, जहां पे आपको फ्री रिकॉर्डेड वीडियोस मिलते हैं. 9th के, 10th के भी अगर स्किप हो जाए तो आप रिकॉर्डेड देख सकते हो. That is very very simple. ठीक है, आपको DPPs मिलती हैं, doubt counters. Nobody gives you an interactive session, a Zoom doubt counter, interactive session with your teacher. So that is a very very, you know, interactive thing that we are providing you. Also, recorded lectures are there for you. ठीक है, there will be a lot of motivational, you know, session by senior mentors, by all the mentors, in order to, you know, boost up your confidence. So go ahead with this course. These two courses are very very beneficial. Now let's come to a point. Let's come to the MCQ that we are about to discuss. So पहला MCQ है. So मेरा जो tip था कि assertion को पढ़ो और reason को पढ़ो. अगर assertion reason दोनों सही है, तुम्हारा concept सही है तो तुम्हें पता है कि सही है, तो तुम्हें A और B में से सोचना है. अगर दोनों में से एक भी गलत हो जाएगा तो तुम्हें C या D में जाना है. सो बहुत ही सिंपल सा खेल है जिसको देखकर हम डर जाते हैं. चार ऑप्शंस हमेशा रहेंगे assertion के. पहला कहेगा A कि both A and R are true and R is the correct explanation of A. दोनों सही होंगे और R A को correctly explain करेगा. बी ऑप्शन,
बोथ ए एंड आर आर ट्रू बट आर इज नॉट द करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ ए. दोनों ही सही होंगे लेकिन अपनी अपनी जगह अलग होंगे, एक दूसरे में रिलेटेड नहीं है. आर जो है वो ई को एक्सप्लेन नहीं कर रहा. तो जब आप बी ऑप्शन पे जाओगे, दोनों में से एक भी गलत हो जाए तो बात बहुत ही सिंपल हो जाती है. अगर assertion गलत है तो ए इज ट्रू एंड आर इज फॉल्स, ठीक है. और अगर रीजन गलत है तो ए इज सॉरी अगर assertion सही है रीजन फॉल्स है तो ए इज ट्रू एंड आर इज फॉल्स. और अगर आपका assertion गलत है और रीजन सही है तो ए इज फॉल्स एंड आर इज ट्रू. सो बहुत ही ईजी है, ठीक है. एक ऐसा ऑप्शन भी आ सकता है कुछ competitors में कि both assertion and reason are false, ठीक है. That will be an option in some cases, but the general scenario, the general pattern is this one. Okay, इसीलिए attempt करने से पहले assertion and reasoning को ये आप इंस्ट्रक्शन जरूर पढ़ें कि ऑप्शन का पैटर्न क्या है. ऑप्शन के पैटर्न को मद्देनजर रखते हुए आपको अपना क्वेश्चन सॉल्व करना है. कुछ फिजिक्स और कुछ केमिस्ट्री के क्वेश्चंस हैं जो कहीं कहीं आपको कंफ्यूज कर सकते हैं. सो पहला क्वेश्चन यहां है, एसर्शन बोल रहा है कि सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट इज अ कॉन्स्टिट्यूएंट ऑफ बेकिंग पाउडर. अब बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा एक चीज नहीं होती, ये आप हमेशा ध्यान रखना. बेकिंग पाउडर एंड बेकिंग सोडा आर टू डिफरेंट थिंग्स. बेकिंग पाउडर जो है वो अलग है, बेकिंग सोडा अलग है. सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट या फिर आप इसको बोलते हैं सोडियम बाइकार्बोनेट, सोडियम बाइकार्बोनेट, ठीक है. इसका फॉर्मूला है NaHCO3 और इसका एक नेम है बेकिंग सोडा. तो मैं आपको बता दूं कि बेकिंग पाउडर का एक कॉन्स्टिट्यूंट होता है बेकिंग सोडा, यानी NaHCO3 सोडियम बाइकार्बोनेट या सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट. जब आप बेकिंग सोडा को टार्टरिक एसिड के साथ मिक्स करके एक मिक्सचर बनाते हो तो वो कहलाता है आपका बेकिंग पाउडर, जिसको आप अपने किचन में यूजुअली यूज करते हो, ठीक है. बेकिंग सोडा को अकेले एक एंटा एसिड की तरह यूज किया जा सकता है, ठीक है. अब पहला देखो, इट इज अ कॉन्स्टिट्यूएंट ऑफ बेकिंग पाउडर. तो हाँ बिल्कुल एक कॉन्स्टिट्यूएंट है बेकिंग सोडा और टार्टरिक एसिड, मैंने बताया दोनों को मिला के जनरली बेकिंग पाउडर को बनाया जाता है. सो इट इज अ कॉन्स्टिट्यूएंट. सो एसर्शन तो हो गया सही, रीजन पे आओ. सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट इज एसिडिक इन नेचर. मैंने बोला कि ये एंटा एसिड है. एंटा एसिड मतलब एसिड के अगेंस्ट काम करेगा, तो इट शुड नॉट बी एसिडिक. ये किससे बना है, इसके पेरेंट एसिड और पेरेंट बेस कौन से हैं? सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, सोडियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है, कास्टिक सोडा जो कि स्ट्रॉन्ग बेस है, एंड कार्बोनिक एसिड H2CO3 जो कि एक वीक एसिड है. वीक एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस का जो सॉल्ट बनता है वो बेसिक होता है नेचर में. सो यहां पे सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट इज नॉट एसिडिक. सो रीजन इज फॉल्स. बहुत ही आसान हो गया आपके लिए आंसर देना. एसर्शन सही है, रीजन गलत है. सो ए इज ट्रू एंड आर इज फॉल्स, वेरी सिंपल. सो सी विल बी द राइट आंसर. इतने इजीली आप assertion and reasoning को सॉल्व कर सकते हो, ठीक है. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है. ये है फिजिक्स का क्वेश्चन. अब क्वेश्चन का assertion पढ़िए. assertion कहता है द सेंटर ऑफ कर्वेचर इज नॉट द पार्ट ऑफ द मिरर. सेंटर ऑफ कर्वेचर मिरर का पार्ट नहीं है, इट लाइज आउटसाइड इट्स रिफ्लेक्टिंग सर्फेस. तो क्या ये सही कह रहा है? बिल्कुल, सेंटर ऑफ कर्वेचर रिफ्लेक्टिंग सरफेस के ऊपर लाई नहीं करता, वो उसके बाहर है, ठीक है. वो उसके बाहर है, ठीक है. या तो आगे होगा या पीछे होगा, डिपेंडिंग कि कौन सा मिरर है, कॉनकेव या कॉन्वेक्स. तो एसर्शन सही हो गया, रीजन पे आ जाओ. द रिफ्लेक्टिंग सरफेस ऑफ अ स्फेरिकल मिरर फॉर्म्स अ पार्ट ऑफ अ स्फीयर. दिस स्फीयर हैज अ सेंटर. तो रिफ्लेक्टिंग सरफेस किसी स्फीयर का पार्ट है जिस स्फीयर का एक सेंटर है, और वो सेंटर क्या है? सेंटर ऑफ कर्वेचर. तो यहां पे रीजन भी सही है. अब हमें देखना है कि असर्शन और रीजन दोनों ही सही हैं. क्या आर ए को डिफाइन कर रहा है, क्या आर ए को एक्सप्लेन कर रहा है, कर रहा है नहीं कर रहा है? Obviously इट इज एक्सप्लेनिंग. सो ए विल बी द राइट आंसर. क्यों? क्योंकि यहां जैसे मैंने बोला
आपका ये कोई भी मिरर है, स्फेरिकल, यहाँ पे एक स्फीयर है, ग्लास स्फीयर है, इसका आप एक पार्ट कट करते हैं, इसका कुछ ना कुछ सेंटर होता है, इसका पार्ट कट करते हैं तो ये रिफ्लेक्टिंग सरफेस जो है आपका, ये स्फेरिकल मिरर का काम करता है, ठीक है। दिस इज अ रिफ्लेक्टिंग सरफेस, इसको पॉलिश कर दोगे तो ये रिफ्लेक्टिंग सरफेस में कवर कन्वर्ट हो जाएगा। आगे से पॉलिश करो या अंदर से पीछे से पॉलिश करो, ठीक है। सो दिस इज दिस द रिफ्लेक्टिंग सरफेस इज अ पार्ट ऑफ स्फेरिकल मिरर, बिल्कुल ये है, जिस स्फेरिकल मिरर का एक सेंटर है और वो सेंटर क्या है, सेंटर ऑफ कर्वेचर, जो कि मिरर का पार्ट नहीं है, वो रिफ्लेक्टिंग सरफेस के बाहर है, ठीक है। तो दिस इज डिफाइनिंग, ये रीजन बिल्कुल assertion का एक्सप्लेनेशन है। सो ए विल बी द करेक्ट आंसर इन दिस केस, सिंपल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका केमिस्ट्री से। क्वेश्चन कहता है केमिकल रिएक्शन कैन चेंज द फिजिकल एंड केमिकल स्टेट ऑफ अ सब्सटेंस। केमिकल रिएक्शन से किसी भी सब्सटेंस की फिजिकल और केमिकल स्टेट दोनों बदल जाती हैं, ठीक है। सॉलिड हो सकता है, लिक्विड फॉर्म में हो जाए, लिक्विड हो सकता है गैस बन जाए, गैस हो सकता है यहाँ पे लिक्विड हो जाए, हो सकता है लिक्विड सॉलिड बन जाए, वी डोंट नो। केमिकल प्रॉपर्टीज तो बदलेंगे ही बदलेंगी, दैट इज फॉर श्योर। केमिकल रिएक्शन में केमिकल प्रॉपर्टीज तो बदलेगी ही बदलेंगी, लेकिन फिजिकल प्रॉपर्टीज भी बदल सकती हैं। सो एसर्शन आपका बिल्कुल सही है। रीजन पे आ जाओ, अब इलेक्ट्रिक करंट, व्हेन इलेक्ट्रिक करंट इज पास थ्रू वॉटर, जब आप वॉटर से इलेक्ट्रिक करंट पास करेंगे, यानी आप वॉटर का इलेक्ट्रोलाइसिस कराएंगे, उससे इलेक्ट्रिक करंट पास करेंगे, सो वॉट इट डिकम्पोजेज इंटू हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन गैसेस, वो हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन गैसेस में कन्वर्ट हो जाएगा। सो यहां मैं आपको इक्वेशन लिख के बताती हूँ, 2H2O वॉटर, ठीक है, ये आपका है लिक्विड फॉर्म में, ऑन पासिंग इलेक्ट्रिक करंट breaks down into 2H2 gas plus O2 gas, ठीक है। सो यहां पे देखो, फिजिकल स्टेट भी बदल रही है, केमिकल स्टेट भी बदल रही है। वाटर लिक्विड है जो कि एक फायर एक्सटिंग्विशर की तरह काम करता है, जबकि H2 क्या है, एक कंबस्टिबल गैस है, O2 एक सपोर्टर ऑफ कंबशन है। सो केमिकल प्रॉपर्टी बदली, फिजिकल प्रॉपर्टी बदली, लिक्विड से गैस हुआ। तो हाँ, यहां पर क्या है, एक केमिकल रिएक्शन हो रही है, ठीक है। अब क्या ये रीजन इस एसर्शन को सेटिस्फाई करता है, नहीं करता। अब समझना क्यों नहीं करता, ऊपर बोला जा रहा है कि केमिकल रिएक्शन में ऐसा ऐसा होता है, नीचे बोला जा रहा है कि इलेक्ट्रिक करंट वाटर से पास करोगे तो वो हाइड्रोजन ऑक्सीजन गैसेस में चेंज हो जाएगा। सो यह कोई कनेक्शन नहीं है, ठीक है, ये अपने आप में सही है, ये अपने आप में सही है, लेकिन कोई इंटरकनेक्शन नहीं है दोनों के बीच। ऊपर बात नहीं हुई कि केमिकल रिएक्शन से वाटर की फिजिकल स्टेट या केमिकल स्टेट बदल रही है, तो वाटर की बात नहीं हुई है ऊपर, वाटर की कोई बात ऊपर नहीं हुई है, ठीक है। तो इसीलिए ये रीजन इस assertion को सेटिस्फाई नहीं करता, मतलब इसका एक्सप्लेनेशन ये नहीं है। सो आंसर क्या हो जाएगा, बी, ठीक है। बोथ assertion एंड रीजन आर ट्रू, दोनों सही होंगे, बट आर इज नॉट द करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ ए, आर विल नॉट बी एक्सप्लेनिंग ए करेक्टली, ठीक है, नॉट करेक्ट, एकदम एग्जैक्ट एक्सप्लेनेशन देना चाहिए, जो कि ये नहीं दे रहा है। इजी है, चलिए अब एक हम देखेंगे फिजिक्स का क्वेश्चन। सो क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन क्या कहता है, क्वेश्चन का एसर्शन पढ़ना है सबसे पहले हमको, एसर्शन और रीजन को देखना है, कौन सा सही है कौन सा गलत है। एक भी गलत हुआ तो हमारा काम बहुत आसान हो जाएगा, सी और डी पर जाना है, लेकिन अगर दोनों सही हुए तब ढूंढना थोड़ा सा ट्रिकी हो जाता है। तो यहाँ पे कोई हिंट अगर नहीं दी एसर्शन में उसकी, वो वर्ड भी नहीं आ रहा, कोई हिंट भी नहीं है, सो डेफिनेटली रीजन विल नॉट बी एक्सप्लेनिंग योर एसर्शन। ओके, नाउ A ray of light traveling from a rarer medium to denser medium. जब light एक rarer से denser medium travel करेगी तो slow down हो जाएगी। यहां तक बात तो सही लिखी है, आगे bends away from the normal. So जब light rarer से denser medium जाती है तो क्या वो away from the normal bent होती है? अवे फ्रॉम द नॉर्मल बेंड नहीं होती, इट बेंड टूवर्ड्स द नॉर्मल। सो यहां पर इट विल बेंड टूवर्ड्स द नॉर्मल, सो दिस विल बी रॉन्ग, ये रॉन्ग हो जाएगा। सो नेक्स्ट लाइन भी पढ़ लेते हैं, व्हेन इट ट्रेवल्स फ्रॉम अ डेंसर मीडियम
टू रेयरर मीडियम इट स्पीड्स अप एंड बेंड्स टुवर्ड्स द नॉर्मल। ऊपर वाले में बात तो सही लिखी है कि रेयरर से डेंसर जाएगी तो स्पीड डिक्रीज हो जाएगी, ठीक है, लेकिन इट विल नॉट बेंट अवे फ्रॉम नॉर्मल, इट विल बेंट टूवर्ड्स द नॉर्मल। रेयरर टू डेंसर मीडियम लाइट जाएगी तो इट विल बेंट टूवर्ड्स द नॉर्मल, और डेंसर टू रेयरर लाइट जाएगी इट विल बेंट अवे फ्रॉम द नॉर्मल। हाँ, स्पीड इंक्रीज होगी, तो असर्शन गलत है आपका, इट इज रॉन्ग। नेक्स्ट, द स्पीड ऑफ लाइट इज हायर इन रेयरर मीडियम देन अ डेंसर मीडियम। लाइट की स्पीड रेयरर मीडियम में ज्यादा होती है बजाय डेंसर मीडियम के। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आपको पता होगा, इट इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द स्पीड ऑफ लाइट, ठीक है। सो यहाँ पे रेयरर मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम होता है, इसीलिए उसमें लाइट की स्पीड ज्यादा होती है, जबकि डेंसर मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है, ज्यादा होता है, इसीलिए उसमें लाइट की स्पीड कम होती है, ठीक है। सो यहां पर आपका assertion गलत है, आपके लिए काम वही आसान हो जाएगा, रीजन डेफिनेटली सही होना ही है, क्योंकि कोई ना कोई ऑप्शन तो बैठेगा, तो इसलिए यहां पे ए इज फॉल्स एंड आर इज ट्रू, सो डी विल बी द करेक्ट आंसर। इजी लग रहा है अब, बहुत सिंपल हो गया हमारे लिए इसको करना, ठीक है। अब मुझे लग रहा है कि आप लोगों को समझ में आ रहा है कि assertion एंड रीजनिंग इतना टफ नहीं है, इट इज सिंपल, ठीक है। सो डी विल बी द राइट आंसर, इजी है, बहुत इजी हो गया। चलो एक क्वेश्चन और आगे बढ़ते हैं, ये आपका आ जाता है केमिस्ट्री का क्वेश्चन, ठीक है। सो क्वेश्चन को पढ़ना है, पहले assertion पे जाना है, ए जी बी आर, ठीक है। अब ये तो बिल्कुल एनसीईआरटी की उठाई गई चीज है, ठीक है, एनसीईआरटी से बिल्कुल लिया गया है, तो एनसीईआरटी तो हमें बिल्कुल बाय हार्ट होनी चाहिए, ठीक है, कुछ भी करने के लिए इट शुड बी बाय हार्टेड। सो अगर एनसीईआरटी अच्छे से पढ़िए तो ये क्वेश्चन इजीली हो जाएगा। एजीबीआर इज यूज्ड इन ब्लैक एंड व्हाइट फोटोग्राफी, AGBR ब्लैक एंड व्हाइट फोटोग्राफी में यूज होता है, तो दो ही सब्सटेंस बोले हैं AGBR और AGCL एनसीईआरटी के अंदर, जो कि आपके क्या करते हैं, ब्लैक एंड व्हाइट फोटोग्राफी में यूज होते हैं। सो पहला तो सही है, पहला assertion तो सही है, रीजन पे आओ। EGBR इज फोटो सेंसिटिव, AGBR इज फोटो सेंसिटिव एंड चेंजेस टू सिल्वर एंड ब्रोमीन इन द प्रेजेंस ऑफ सनलाइट बाय अंडरगोइंग डीकंपोजिशन। तो AGBR इन द प्रेजेंस ऑफ सनलाइट कन्वर्ट इनटू Ag प्लस Br2 गैस, ठीक है, Ag एंड Br2 गैस, तो इसको हम बैलेंस कर लेंगे, ये बैलेंस हो गई, ठीक है। तो इट इज फोटोसेंसिटिव, मतलब फोटोसेंसिटिव मतलब सनलाइट की प्रेजेंस में डीकंपोज हो जाएगा, ब्रेक हो जाएगा। सो AGBR सनलाइट की प्रेजेंस में डीकंपोज हो रहा है, ब्रेक हो रहा है सिल्वर में और ब्रोमीन में, ठीक है। सो सेकंड इक्वेशन सही है, और इसी वजह से इसको ब्लैक एंड व्हाइट फोटोग्राफी में यूज किया जाता है। तो assertion भी सही, रीजन भी सही, और रीजन आपका assertion को एक्सप्लेन कर रहा है, तो बहुत ही सिंपल हो जाता है यहां पर, ए विल बी द राइट आंसर। तो बोथ assertion एंड रीजन आर ट्रू एंड आर इज द करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ ए, वेरी इजी, बहुत ही आसानी से हो जाता है ये भी। आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन देखते हैं, आई होप इट इज गेटिंग वेरी वेरी इजियर फॉर यू नाउ, सो द फियर ऑफ यू नो द assertion एंड रीजनिंग इज गोइंग टू बी फेडेड नाउ, ओके, एंड यू विल बी वेरी वेरी गुड एट इट, ओके, कीप प्रैक्टिसिंग। नाउ द assertion, द फॉर्मूला connecting U, V and F for a spherical mirror is valid in all situation, ठीक है। So आपका जो spherical mirror का formula है, that is 1 upon F equals to 1 upon V plus 1 upon U, ठीक है, it is valid in all situation, ये सारी situation में valid होता है, सारे spherical mirrors के लिए, चाहे concave हो या convex हो, सारी positions के लिए object की बिल्कुल कोई शक नहीं है, बिल्कुल सही statement दिया है, ठीक है। रीजन पे आ जाओ, लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन आर स्ट्रिक्टली वैलिड फॉर प्लेन सर्फेसिस, नो, दिस इज अ कंप्लीट नो, गलत, ऐसा नहीं होता बेटा। देखो प्लेन सर्फेस पे भी आपका, ठीक है, यहां पे इंसिडेंट रे, ये रिफ्लेक्टेड रे, एंगल ऑफ इंसिडेंस, एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, इट विल फॉलो द लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन, ठीक है। और अगर सरफेस आपका रफ होगा, ठीक है, तो भी ऐसा ही होने वाला है, लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन तो तब भी फॉलो होंगे, तो लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन हमेशा फॉलो होता है,
ठीक है, लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन हमेशा फॉलो होगा, ठीक है, दिस इज द प्लेन सरफेस, दिस इज अ रफ सरफेस, प्लेन सरफेस जो है, ठीक है, प्लेन सरफेस जो है उसमें देखो तीनों आपका नॉर्मल इंसिडेंट रे, रिफ्लेक्टेड रे, दे ऑल लाई इन द सेम प्लेन, ठीक है, सभी एक प्लेन में है, यहां भी दे ऑल लाई इन द सेम प्लेन एंड एंगल ऑफ इंसिडेंस विल बी इक्वल टू द एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन. सो यहां पर दिस स्टेटमेंट इज रॉन्ग. लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन जो है इट इज नॉट स्ट्रिक्टली फॉर प्लेन सर्फेसिस, इट इज फॉर ऑल टाइप ऑफ सर्फेसिस, आइदर रफ और प्लेन. सो रीजन इज रॉन्ग, तो यही हमारा काम हो जाता है. ए इज ट्रू एंड आर इज फॉल्स, तो इजी, आराम से सी मार्क कर दो, ए इज ट्रू एंड आर इज फॉल्स. एक भी गलत हो तो बहुत ही आसान काम हो जाएगा, ठीक है, अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो बहुत ही इजी हो जाता है. जब आप दोनों सही हो, फंसते हम तभी हैं, ए और बी में कंफ्यूजन क्रिएट होता है, ठीक है. सो वेरी इजी, मूविंग अहेड, यू नो आई हैव अ वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस जिसमें सारे ऑप्शंस हैं, ठीक है, सो इट विल बी अ वेरी वेरी बेनिफिशियल थिंग फॉर यू. नाउ नेक्स्ट नेक्स्ट assertion देखते हैं. द रिएक्शन ड्यूरिंग विच हाइड्रोजन इज लॉस इज कॉल्ड ऑक्सीडेशन रिएक्शन. सो ऑक्सीडेशन रिडक्शन, ऑक्सीडेशन रिडक्शन, अगर कंफ्यूजन हो तो इस तरीके से लिखो, ऑक्सीडेशन मीन्स ऑक्सीजन एडेड, हाइड्रोजन रिमूव्ड. ठीक है, यहां पे क्या हो जाएगा, रिडक्शन में जस्ट उल्टा, ऑक्सीजन रिमूव्ड, हाइड्रोजन एडेड. ठीक है, अब ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडेशन कौन करेगा, जो होगा रिड्यूसिंग एजेंट, रिड्यूसिंग एजेंट विल अंडरगो ऑक्सीडेशन एंड रिड्यूस द अदर सब्सटेंस, वाइल ऑक्सीडाइजिंग एजेंट विल अंडरगो रिडक्शन एंड ऑक्सीडाइज द अदर सब्सटेंस. ठीक है, अब देखो पहला स्टेटमेंट, रिएक्शन ड्यूरिंग विच हाइड्रोजन इज लॉस इज कॉल्ड ऑक्सीडेशन, तो बिल्कुल सही है assertion, ये तो करेक्ट हो गया अपना. ठीक है, हाइड्रोजन लॉस रिमूव मीन्स ऑक्सीडेशन. अब रिड्यूसिंग एजेंट रिमूव्स हाइड्रोजन फ्रॉम अदर सब्सटेंस, रिड्यूसिंग एजेंट कौन है जो ऑक्सीडेशन करता है, यानी कि वो खुद में ऑक्सीजन ऐड करेगा और खुद से हाइड्रोजन उसमें से जाएगा, ठीक है, लेकिन वो सामने वाले को करेगा रिड्यूस, तो रिड्यूस करेगा सामने वाले को, तो उसमें हाइड्रोजन को ऐड करेगा ना कि रिमूव करेगा. रिड्यूसिंग एजेंट हाइड्रोजन खुद से हटाएगा, ठीक है, सामने वाले से नहीं, तो वो अनदर सब्सटेंस में हाइड्रोजन को ऐड करेगा ताकि वो हो जाए रिड्यूस और खुद हो जाए ये ऑक्सीडाइज. तो सेकंड रीजन इज रॉन्ग, रीजन गलत है आपका, रीजन गलत हो जाएगा यहां पे, तो बहुत ही सिंपल हो गया आपके लिए. तो अब assertion सही और रीजन गलत, सो सी विल बी द करेक्ट आंसर. एक बार और बताती हूं, रिड्यूसिंग एजेंट वो है जो खुद ऑक्सीडाइज हो, सामने वाले को रिड्यूस करे. सामने वाले को रिड्यूस करने का मतलब सामने वाले में से या तो ऑक्सीजन हटाए या हाइड्रोजन ऐड करे, तो हाइड्रोजन ऐड करेगा ना कि रिमूव. तो इजी, बहुत इजीली हो गया पिछला क्वेश्चन. आगे बढ़ते हैं, assertion पढ़ेंगे, the reaction during which hydrogen is lost. ठीक है, तो ये हो गया, okay, this is done. Next पर चलते हैं, next आ जाइए, ठीक है, previous one was done. The word ambulance, the word ambulance on the vans, this is a physics, ठीक है, physics का है, is written in the form of its mirror image. ठीक है, तो सबसे पहले मैंने कहा अलग अलग समझो, दोनों को एक साथ मत पढ़ो, पहले पहले assertion को पढ़ो, ठीक है, और उसको समझो, ठीक है, एक साथ पढ़ोगे confusion create होगा, that's a tip from my side. अलग अलग पढ़ो, पहले अलग अलग पढ़ो. So ambulance word उसके mirror image की तरह लिखा होता है, यानी laterally inverted लिखा होता है, ठीक है, laterally inverted लिखा होता है. लैटरल इन्वर्जन क्या है, जब मैं अपना राइट हैंड ऊपर करूंगी तो मिरर में मेरा लेफ्ट ऊपर होगा, और जब मैं अपना लेफ्ट ऊपर करूंगी तो मिरर में राइट होगा, तो मिरर में जस्ट ऑपोजिट होता है. दिस थिंग इज लैटरल इन्वर्जन या साइडवेज इन्वर्जन, आपके साइडवेज इन्वर्ट हो जाते हैं, लेफ्ट अपियर्स राइट एंड राइट अपियर्स लेफ्ट, तो इसीलिए एम्बुलेंस वर्ड को उल्टा लिखा जाएगा, लैटरली इन्वर्टेड लिखा जाएगा, ताकि पीछे से अगर कोई मतलब एम्बुलेंस
पीछे हो किसी गाड़ी के तो इजीली देख लेगी एम्बुलेंस आ रही है और उसको एक रास्ता दे दे फॉर इमरजेंसी पर्पजेस. सो दिस इज व्हाई एम्बुलेंस इज रिटन इन द मिरर इमेज फॉर्म ऑन द वैंस. तो ये एकदम सही है assertion. ठीक है, रीजन पढ़ते हैं. The image formed in the plane mirror is of the same size as of the object. प्लेन मिरर में जो इमेज बनती है वो ऑब्जेक्ट से सेम बनती है. अगर आपकी हाइट मान लीजिए आपके ऑब्जेक्ट की हाइट 10 सेंटीमीटर है तो इमेज की हाइट भी 10 होगी. ठीक है, जितना दूर ऑब्जेक्ट होगा आपके मिरर से उतनी ही दूर इमेज बनेगी. अगर 10 सेंटीमीटर दूर है ऑब्जेक्ट तो 10 सेंटीमीटर दूर ही इमेज बनेगी. दैट्स अ डिफरेंट थिंग. अभी हमें बोला कि साइज, तो जितना बड़ा ऑब्जेक्ट है उतनी बड़ी इमेज बनती है प्लेन मिरर के केस में. तो ये भी रीजन सही है. ठीक है, लेकिन ये दोनों क्या एक दूसरे से रिलेटेड हैं? बिल्कुल भी नहीं. ये तो लैटरल इन्वर्जन बता रहा है. ठीक है, और ये दूसरी प्रॉपर्टी बता रहा है कि ऑब्जेक्ट साइज एंड इमेज साइज इज सेम. ठीक है, सो आप बोल सकते हैं यहां ऑब्जेक्ट साइज प्लेन मिरर के अंदर, ठीक है, ऑब्जेक्ट साइज इज इक्वल टू इमेज साइज. तो दीज आर टू डिफरेंट प्रॉपर्टीज और कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ प्लेन मिरर. टू डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक्स जो दोनों ही सही लिखी है यहां पर. तो दोनों ही सही है, ए एंड आर आर ट्रू, बट आर इज नॉट द करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ ए. सो इजी हो गया बहुत ही हमारे लिए. बी विल बी द करेक्ट आंसर. बी क्या हो जाएगा? हमारा सही आंसर हो जाएगा. ठीक है, इजी है. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं. ठीक है, अब ये थोड़ा क्वेश्चन है बैलेंसिंग पे बेस्ड है, ये केमिस्ट्री का क्वेश्चन. सो फॉलोइंग केमिकल इक्वेशन इज अ बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन. क्या ये इक्वेशन बैलेंस्ड है? क्या ये इक्वेशन बैलेंस्ड है? ये हमें देखना है. तो देखो यहां पे 12 कार्बन है, यहां 4 ही कार्बन है. खत्म किसका? नॉट बैलेंस्ड. ये बैलेंस्ड नहीं है, नॉट बैलेंस्ड. ठीक है, इसको मैं आपके लिए बिल्कुल अभी बैलेंस भी कर दूंगी. ठीक है, इसको बिल्कुल बैलेंस करके दूंगी मैं आपको इस इक्वेशन को. चलो पहले हम आंसर निकालते हैं. लेकिन ये बैलेंस नहीं है, पहले ही पता चल गया. उधर तो 12 कार्बन है, इधर 4 ही कार्बन है, कहां से बैलेंस होगी? नॉट बैलेंस, पहली बार में पता चल गया. ठीक है, तो असर्शन गलत, मतलब रीजन सही ही होना चाहिए क्योंकि 4 ही ऑप्शन है हमारे पास. ये तो हम इजीली अंदाजा लगा सकते, फिर भी रीजन पढ़ना है. रीजन पढ़ेंगे, इन अ बैलेंस केमिकल इक्वेशन द टोटल नंबर ऑफ एटम्स ऑफ ईच एलिमेंट इज इक्वल ऑन बोथ साइड्स ऑफ द इक्वेशन. एक बैलेंस केमिकल इक्वेशन में पर्टिकुलर एलिमेंट के एटम्स दोनों साइड इक्वल होते हैं. जितने कार्बन यहां होंगे टोटल में उतने ही यहां होंगे, जितने हाइड्रोजन यहां होंगे उतने ही यहां होंगे, जितने ऑक्सीजन यहां होंगे उतने ही ऑक्सीजन यहां होंगे. इजी सिंपल, मतलब रीजन इज करेक्ट. अब हमें क्या मार्क करना है? सर्शन गलत, रीजन करेक्ट, यानी कि ऑप्शन नंबर डी. अब हम इस इक्वेशन को करते हैं बैलेंस. ठीक है, चलिए इक्वेशन करते हैं हम बैलेंस. ठीक है, तो C6H6 बेंजीन, ठीक है, नाउ प्लस O2, ठीक है, प्लस O2 गिव्स CO2 प्लस H2O. ओके, सो बेंजीन एंड ऑक्सीजन रिएक्टिंग एंड गिविंग कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर. तो देखो सबसे पहले हम ना हाइड्रोजन से शुरुआत करते हैं. ठीक है, हाइड्रोजन से पहले शुरुआत कर देते हैं. ठीक है, अब हाइड्रोजन यहां पे 2 है और यहां पे 6 है. ठीक है, यहां पे 2 है और यहां पे 6 है. बराबर करते हैं, कॉमन फैक्टर लेते हैं इनका. तो इसको मैं 2 से अगर मल्टीप्लाई कर दूं और इसको अगर मैं 6 से मल्टीप्लाई कर दूं तो क्या ये बैलेंस हो जाएगी? 6 2 जा 12, लेकिन अब करना पड़ेगा मुझे कार्बन को भी बैलेंस. तो 12 मेरे पास कार्बन होने चाहिए. तो 6 2 जा 12, इधर 12 अगर मैं कार्बन कर दूं तो क्या मेरी इक्वेशन बैलेंस हो जाएगी? अभी भी कुछ तो कमी है. कार्बन भी बैलेंस, हाइड्रोजन भी बैलेंस्ड, कार्बन भी बैलेंस, हाइड्रोजन भी बैलेंस, बचा कौन? ऑक्सीजन. तो उधर गिन लो टोटल ऑक्सीजन. 12 2 जा 24 और 6 यानी कि 30. तो यहां पे अगर मैं 15 से मल्टीप्लाई कर दूं तो 15 2 जा 30, हमारी इक्वेशन हो गई बैलेंस्ड. इट इज बैलेंस्ड. इजी है? यस, इट इज इजी. ओके, नाउ लेट्स मूव अहेड. ठीक है, तो ये बैलेंसिंग में बहुत काम आएगा. एमसीक्यूज के अंदर बिल्कुल बैलेंसिंग दी जा सकती है आपको इस तरीके की. ठीक है, सो
इस तरीके से आपको करना है। फ्रैक्शंस को अवॉइड कीजिएगा, क्वेश्चन में अगर दिया है फिर भी यू हैव टू अवॉइड द फ्रैक्शंस व्हाइल सॉल्विंग योर्स वन। ओके, नाउ मूव अहेड करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है तो मोस्ट प्रोबेबली द लास्ट क्वेश्चन। सो क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन देखते हैं। एसर्शन पढ़ो फिर रीजन पढ़ो। आयोनिक कंपाउंड्स अलग अलग पढ़ेंगे। आयोनिक कंपाउंड्स हैव हाई मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट्स। तो आयनिक कंपाउंड्स क्या होते हैं पहले तो ये याद कर लेते हैं। द कंपाउंड्स दैट आर बीइंग फॉर्म्ड बाय आयोनिक बॉन्ड और इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड। आयोनिक बॉन्ड एंड इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड कब बनता है, जब एक मेटल जो है वो इलेक्ट्रॉन अपने एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स को एक नॉन मेटल को दे जिसको इलेक्ट्रॉन की जरूरत है। तो केटा आयन एंड एना आयन कमिंग टूगेदर, ठीक है, शेयरिंग सॉरी कंप्लीट ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन, नॉट शेयरिंग हेयर, वो कोवेलेंट में होता है। कंप्लीट ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन टेक्स प्लेस फ्रॉम दी केटा आयन टू दी एना आयन, फ्रॉम दी मेटल टू दी नॉन मेटल, दोनों को कंबाइन करके बनता है। एग्जाम्पल है NaCl, KCl, ठीक है, CaCl2, MgCl2, दीज आर द एग्जाम्पल ऑफ आयनिक कंपाउंड्स। ठीक है, सो आयनिक कंपाउंड जो है वो हार्ड होते हैं, उनका बॉन्ड जो है काफी स्ट्रांग होता है। क्यों? क्योंकि कंप्लीट एक तो ट्रांसफर हुआ है यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स का, दूसरा जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है केटायन और एनायन के बीच में, ऑपोजिटली चार्ज आयन्स के बीच में, वो काफी स्ट्रांग होती है। तो इनके मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा होते हैं, तो एसर्शन आपका बिल्कुल सही है। तो आयनिक कंपाउंड्स की प्रॉपर्टी और फॉर्मेशन बहुत इंपॉर्टेंट है मेटल्स एंड नॉन मेटल चैप्टर नंबर 3 से, जो कि आपको पढ़ना ही है और बहुत ज्यादा पूछा जाता है। ठीक है, वहीं आप प्रॉपर्टीज में ये देख सकते हैं, प्रॉपर्टीज में से एज अ टीज है। रीजन है आयनिक कंपाउंड्स आर नॉट सोल्यूबल इन वाटर। तो मैं बता देती हूँ, आयनिक कंपाउंड्स आर सोल्यूबल इन वाटर। ठीक है, दे आर सोल्यूबल इन वाटर, दे कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी इन द मोल्टन स्टेट और इन एक्वस फॉर्म, नॉट इन द सॉलिड फॉर्म। सो दैट इज अ डिफरेंट थिंग। नाउ हेयर इट इज आस्क्ड कि इट इज नॉट सोल्यूबल इन वाटर, सो दैट इज रॉन्ग। सो रीजन आपका गलत है मगर असर्शन आपका सही है। तो बिल्कुल ईजी, आपको कुछ नहीं करना, आपको सी ऑप्शन पे चले जाना है। सी असर्शन is true and reason is false. So this is very easy. So these were some tricks and tips from my side to you. ठीक है, so ये कुछ tricks थी और tips थी मेरी तरफ से questions solve करते time ध्यान रखिएगा। I hope ये video आपके लिए बहुत बहुत beneficial रहेगा और video को like करना, शेयर करना जरूर भूलिएगा मत, जरूर कीजिएगा। ओके, ऐसे और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस मैं आपके लिए लाती रहूंगी जो आपके एग्जाम्स में आपको बहुत मदद करेंगे। सो वी हैव सेपरेट चैनल्स, NTSC, JEE, NEET के हमारे पास तीनों चैनल्स हैं। सो यू कैन टेल योर फ्रेंड्स, योर कजन, सिबलिंग्स, रिलेटिव्स, एवरीवन कि या करियर पॉइंट इज देयर फॉर NEET, फॉर JEE, फॉर NTSC एंड एवरीथिंग वी आर गिविंग। ओके, सो काइंडली सब्सक्राइब द चैनल टू गेट मच मोर लाइक दिस एंड शेयर द सेशन, लाइक इट, पुट योर वैल्यूएबल कमेंट्स कि आप और क्या क्या चाहते हैं। ओके, बिकॉज योर कमेंट्स आर वेरी वेरी वैल्यूएबल फॉर मी एंड फॉर अस। ओके, एंड वन मोर थिंग, जो भी मैंने अभी आपको पढ़ाया वो आपको कहाँ मिलेगा, वो आपको सारा जो है PDF फॉर्म में कहाँ मिलेगा, जब आप जाएंगे ई करियर पॉइंट के ऐप पर। इसको गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिएगा अगर नहीं किया, और डाउनलोडेड है तो अपडेट जरूर कीजिएगा। ओके, सो ऑन द ई करियर पॉइंट ऐप, दैट्स अ वेरी वर्सटाइल ऐप, देर इज अ फ्री स्टफ सेक्शन, देर यू विल बी गेटिंग माई यू नो PDF ऑफ दिस लेक्चर, फॉर एवरी लेक्चर, फॉर द रेफरेंस ऑफ माई वीडियोज। बहुत सारे वीडियोज हैं बहुत सारे टीचर्स के, फॉर डिफरेंट कोर्सेज, फॉर डिफरेंट टॉपिक्स, डिफरेंट सब्जेक्ट्स, दैट कुड बी वेरी वेरी बेनिफिशियल फॉर यू। ओके, so this was all from my side and I hope this video will be very very beneficial for you। अगर आप और भी ऐसे videos देखना चाहते हैं जो आप miss कर चुके हैं तो यहाँ दिए गए links को आप टैप करके वहां जाके उन वीडियोस को अपने हिसाब से देख सकते हैं जो आपको वीडियो पसंद आए। ओके, सो हेयर आई एम फरहीन नास साइनिंग ऑफ from here and we will be meeting very soon in some different interesting lecture। So keep working hard, all the best, goodbye and thank you।